खूबसूरती का राज। खूबसूरत पहाड़ों के दरमियान हरे भरे दरख्तों में एक बहुत खूबसूरत झील थी। इस झील में राजहंस रहता था। बिल्कुल सफ़ेद रंग, लंबी गर्दन और खूबसूरत सफ़ेद परों वाला राजहंस पहली नज़र में ही निगाहों में समा जाता था। राजहंस झील के पानी में तैरता रहता था और जब कभी भूख लगती तो झील में मौजूद छोटी छोटी मछलियों को खा लेता था। झील के दाएं तरफ दरख्त पर चंद कौवे रहते थे। बहुत शरारती और शोर मचाते कौवे सारा दिन आपस में लड़ते झगड़ते रहते थे। राजहंस ने कई बार उनको समझाया कि आपस में इत्तेफाक से रहा करो, लड़ाई मत किया करो और आहिस्तगी से आपस में बातें किया करो, मगर जनाब तमाम कौवे इतने सुलझे हुए कहाँ थे जो फ़ौरन राजहंस की बात मान लेते। इन कौवों में एक कौवा बहुत ज़हीन था। वो दूसरे कौवों की निस्बत ज़रा सुलझा हुआ था। वो जब राजहंस को झील के पानी में तैरते हुए देखता तो सोचता, काश मेरा रंग भी सफ़ेद होता, मैं भी राजहंस की तरह खूबसूरत होता। मेरा रंग तो बिल्कुल स्याह है। उसने अपने चंद बुज़ुर्ग कौवों से भी पूछा कि मैं राजहंस जैसा सफ़ेद और ख़ूबसूरत बनना चाहता हूँ, क्या मेरा रंग भी सफ़ेद हो सकता है? बुज़ुर्ग कौवों ने उसे बहुत समझाया कि जो रंग कुदरत ने जिसे अता किया हो वो उसी में अच्छा लगता है। जो भी जिस रंग में पैदा होता है वो रंग उसके लिए बेहतर होता है। खुद ही देख लो कि सब्ज़ तोता अपने सब्ज़ रंग की वजह से सब्ज़ पत्तों में छुप जाता है। शिकारी उसे ढूंढ नहीं सकते। इसलिए बेहतर है कि तुम किसी की नकल करने के बजाय अपने असल रंग को कुदरत का तोहफ़ा समझो। जो अपने रंग को छोड़कर दूसरों के रंग को अपनाता है वो अपने असल रंग से भी रह जाता है। मगर कौवे पर अपने बुज़ुर्गों की किसी भी बात और दलील का असर ना हुआ। फिर एक दिन मौसम बहुत अच्छा था। झील पर पानी बहुत प्यारा लग रहा था। कौवे ने दिल में सोचा कि राजहंस की सफ़ेद रंगत का असल राज यही है। अगर मैं भी इसकी तरह पानी में नहाऊं और तैरूं तो हो सकता है कि मेरा रंग भी सफ़ेद हो जाए। ये ख्याल आते ही कौवे ने दरख्त से छलांग लगाई और सीधा झील के पानी में उतर गया। दिसंबर की सर्द हवाओं में झील का ठंडा ठार पानी था, जिससे कौवे को सख्त सर्दी महसूस हुई, मगर उस पर तो सफ़ेद रंग हासिल करने की धुन सवार थी। वो ठंडे पानी में मुसलसल नहाता रहा। बहुत देर तक नहाने के बाद जब वो झील से बाहर निकला तो उसने खुद को काला ही पाया। कौवा इतनी देर नहाने के बावजूद ज़रा भी सफ़ेद नहीं हुआ था। अब क्या करूं? कौवे ने अपनी स्याह रंगत देखकर खुद कलामी की। लगता है कि एक दो मरतबा नहाने से रंग सफ़ेद नहीं होता होगा, बल्कि राजहंस की तरह हमेशा पानी में रहने से ही रंग सफ़ेद होगा। अब क्या हुआ कि कौवे ने पर खोले और सीधा झील के ठंडे पानी में जाकर बैठ गया। कौवे के बाकी साथी तो खुराक की तलाश में निकल चुके थे, मगर इस पर तो सफ़ेद रंग हासिल करने का जुनून सवार था। कौवा सारा दिन झील के ठंडे पानी में भूखा बैठा रहा। जब दोपहर का वक्त हुआ तो कौवे का शदीद भूख से बुरा हाल हो गया। सख्त सर्दी की वजह से सूरज भी बादलों के पीछे छुपा हुआ था। झील के ठंडे पानी में मुसलसल रहने के बावजूद जब कौवे का रंग सफ़ेद ना हुआ तो उस पर शदीद सर्दी से कपकपी तारी हो गई। जब कौवे की हिम्मत जवाब दे गई तो उसने उड़ने की कोशिश की, मगर गीला होने की वजह से वो उड़ नहीं सकता था। कौवा बड़ी मुश्किल से फुदक फुदक कर पानी में उभरे हुए पत्थर पर चढ़कर बैठ गया। उसका पूरा जिस्म शदीद सर्दी की वजह से सुन्न हो चुका था। सूरज को कौवे की हालत पर तरस आ गया और वो अपनी सर्दी को भूल कर बादलों में से बाहर निकल आया और कौवे को आहिस्ता आहिस्ता अपनी हरारत पहुंचाने लगा। जब काफ़ी देर तक धूप में रहने के बाद कौवे के पर खुश्क हुए तो अपने दरख्त पर चला गया। अब उसके पर तो खुश्क हो चुके थे, मगर ठंडे पानी में रहने की वजह से कौवे का सीना जकड़ चुका था। नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के साथ कौवे को सख्त बुखार हो गया। वो शदीद नज़ले की वजह से खूब छींके मारता रहा। शाम को जब उसके साथी कौवे अपने घरों को वापस आए तो कौवे की ख़तरनाक हालत देखकर उन्हें शदीद तशवीश लाहक हुई। चंद शरारती कौवे तो इसका मजाक उड़ा रहे थे। सबसे बुजुर्ग कौवे ने कौवे को पास बिठाया और बोले, क्यों भाई नौजवान, झील के पानी में मुसलसल रहने से तुम्हारा रंग सफ़ेद क्यों नहीं हुआ? नौजवान, ये रंग और रूप सब कुदरत का इनाम है। हमेशा अपने रंग पर फ़ख्र करते रहा करो। कभी किसी की खूबसूरती की नकल ना करो, क्योंकि जब कौवा हंस की चाल चलता है तो वो अपनी चाल भूल जाता है।
تمام کوے اس بات پر خوب ہنسے۔ اچھے بچوں، کبھی بھی قدرت کے انعام کی ناشکری نہ کیا کرو، اسی میں بہتری ہے۔